बात बताऊं? हाँ बोल। हमारे पास सब बच्चे के पापा मोटर साइकिल से रुपाने आते हैं। हाँ, और हमारे पापा के पास तो बस पापा के पास तो साइकिल है। तब हमारा मुझे तो फिर बात पैसे नहीं है। अच्छा लग रहा है मुझे। इससे पापा के पास इतने पैसे नहीं है। मुझे लग रहा है पापा गरीब है। तू बोल। पापा के लिए पैसे कमा लूंगा तब पापा के लिए मैं पढ़ाऊंगा। नहीं, मैं बड़ी हो जाऊंगी तब मैं अमेरिका जाके फिर पैसे कमाऊंगी। फिर मैं पटाऊंगी, फिर मैं मोटरसाइकिल खरीदूंगा। क्या पूरा मकान तो किराए का लिया है। और हम क्या बोल पापा, मैं बड़ा जाऊंगा ना। नहीं, मैं ना पापा के लिए एक मकान बनाऊंगा। बड़ा क्या बनाई? अब क्या बोल? तूने बोलना है, मुझे नहीं। क्या बोलना है ये तो बताओ। तू घर बना रहे? हाँ, घर बनाऊंगी। घर? हाँ, बहुत बड़ा, आसमान से बड़ा। अरे आज हमारे यहाँ बारिश हुई है, बहुत अच्छी बारिश हुई है। और देखो बच्चे पूरे, आज संडे है और बच्चे पूरा मौज कर रहे हैं दोस्तों। इन्होंने थोड़ा ब्लॉग बनाया है। क्या कर रहे हो तुम? तो ये बच्चे ज़्यादा शरारती कर रहे हो। यहाँ बच्चों की माँ देख लो, रील बनाने की तैयारी है, रील बना रही है। तो बने रहिए वीडियो में, छोटा सा एक ब्लॉग बनाएंगे अपने घर का। तो देखते हैं दोस्तों, चलते हैं। देखो ये फुलवार लगी हुई है हमारे यहाँ। ऐसी फुलवार में ज़्यादा वीडियो बनाते हैं। और देखिए ये हमारा मकान है, किराए पे रहते हैं दोस्तों। हैं तो हम यूपी के रहने वाले। और ठीक है, यहाँ बढ़िया मौज मस्ती, आपका प्यार है तो हम खुश रहते हैं। क्या कर रहे हो? लो लड़ने लगे हैं दोस्तों। ये लड़ाई भी बहुत करते हैं दोनों। क्या कर रहे हो तुम, क्यों लड़ते हो? नन्नी तू काम करके क्या पढ़ेगी? काम करके नहीं, पढ़ाई करके। पढ़ाई करके क्या पढ़ेगी? मैं तो डॉक्टर बनूंगी। बनेगा डॉक्टर, पायलट बनूंगा मैं। पैसा कितना कमाएगा? 5 बस। इतने पैसे टमाटर में नहीं आएंगे तेरे। इतने दे सब्जी भी नहीं आएगी। पापा इतने गरीब है, तब पापा वीडियो बनाएंगे तो पापा के पास क्या पैसे आएंगे? पैसे नहीं, रुपए आएंगे। पैसा को भी रुपए बोलते हैं। हाँ, क्या 56 किलो मारते हैं।